Welcome to EduChemy. My name is Deepshikha, and today we'll talk about some of the expected areas in the mapping region, jahan se questions could be asked. And these questions or the things that we'll discuss today are based on the previously already asked questions. So it UC ke pattern pe hai. So all those who have read these areas, for them it is like a revision, and jinhone nahi padha hai, unke liye it is like a reminder. So let us begin. सो इंडिया में सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं इम्पॉर्टेंट लेक्स. सो इम्पॉर्टेंट लेक्स में दो रामसर साइट्स हैं जो कि अभी ऐड हुई हैं. वन इज खिजादिया विच इज इन गुजरात एंड द अदर इज बखीरा. ये दोनों साइट्स हैं. सो इन टोटल अब हमारे पास 49 रामसर साइट्स हैं. एंड अनदर रामसर साइट जो कि न्यूज में रहता है, दैट इज दीपोर बिल. फाइन, दीपोर बिल जो है रामसर साइट है. इट इज रामसर साइट इन असम. ये असम की ओनली रामसर साइट है. एंड वाई दिस इज इन न्यूज, बिकॉज यहाँ पर जो NGT है वो इस रामसर साइट की जो कंडीशन है, दैट इज द पोल्यूटेड कंडीशन ऑफ दिस दीपोर बिल, उसको लेके काफी गाइडलाइंस देता है फॉर असम गवर्नमेंट. सो दैट इज वाई दिस स्टेज इन न्यूज एंड इट इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट रामसर साइट्स इन नॉर्थ ईस्टर्न रीजन ऑफ इंडिया. That is why it becomes quite important. The other one is in South India, that is Kerala. In Kerala, we have three Ramsar sites. One is Vembanad, Shastamkota, and Ashtamudi lakes. So in these areas, we have three Ramsar sites. Aur inke management ki kuch baat thi. So regarding that, we had certain guidelines that were out for their better management. सो ये तीन रामसर साइट्स केरला में है और जो कि न्यूज में था. सो यू कैन सी हियर इन दिस मैप, सो वेम्बनाड, शष्टमकोटा एंड अष्टमुड़ी. सो दीज आर लाइक नॉर्थ टू साउथ, ये इस तरीके से इनकी लोकेशन है. और अगर आप ऊपर मैप में देखोगे, देर इज दिस दीपोर बिल विच इज इन असम. ये इट इज नियर गुवाहाटी एंड द अदर वन इज लोकटक लेक. It is in Manipur. It is another Ramsar site. And then you have Rudrasagar. Rudrasagar is another Ramsar site of Tripura. So, ऐसे आपने और भी रामसर साइट्स तो पढ़ी होंगी, बट दीज वर सम ऑफ द साइट्स दैट वर इन न्यूज एंड दैट यू शुड हैव कवर्ड बाय नाउ. देन देयर आर अदर लेक्स इन न्यूज. अब अदर लेक्स में कुछ लेक्स रहती हैं. वन इज फ्रॉम बेंगलुरु. अब बेंगलुरु की जो लेक्स हैं, दे आर इन न्यूज not for very good reasons, because these lakes are very polluted. So if there is a description of a lake jo ki kafi polluted hai, jisme kafi chemicals hain, kafi kuch pollutants mix hue hain, so if there are some regarding that, so aap isse idea laga sakte hain, it could be present in Bengaluru. So these, there are 2-3 lakes wahan par jo kafi polluted hain is time par. The other one you can see is Manipur. Manipur ki Pamlan Lake. Now this Pamlan Lake is a second largest lake after Loktak Lake. Loktak Lake ke bare mein we already know a lot, but Pamlan Lake ke bare mein thoda hame kam pata hai. And uske liye jo Manipur ki jo government hai, it has started a conservation plan for this lake here. So that is why this Pamlan Lake also becomes important. All right, the other one is Pangong Lake. अब पैंगोंग लेक जो है, इट इज प्रेजेंट इन नॉर्थ ऑफ हिमालयस, जो हमारा लद्दाख रीजन है, एंड इट क्रॉसेज द लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल. सो उसके दोनों साइड पे है लद्दाख में एंड ऑन द अदर साइड ऑफ दैट. अब पैंगोंग लेक जो है, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ चीजें हैं, जैसे चाइना ने उसके ऊपर ब्रिज बनाया है, ऐसी चीजें दे विल नॉट आस्क इन द क्वेश्चन पेपर. वट दे विल आस्क इंस्टेड इज दैट वेदर दिस पैंगोंग लेक इज अ रामसर साइट और नॉट. सो इज इट अ रामसर साइट? It is not a Ramsar site. Ladakh only has two Ramsar sites, that is Somoriri and Sokar Lake. Fine, Pangong Lake is not a Ramsar site. It is in news and that is why I have included this here, so that I can clarify ki jaane se pehle ye galti mat karna, isko Ramsar sites mein mat dekhna if it is asked. So here you can see, this is the map and this is the Pangong So Lake. Ye Ladakh hai and this is the LAC and it is like this, in this direction. It is not north south, ये थोड़ा इस तरीके से है पैंगोंग सो. Then you have important islands. अब important islands में you have the Andaman and Nicobar group of islands and the Lakshadweep islands. अब Andaman and Nicobar group of islands में you have to know the expanse of these islands. जैसे कि यहाँ पर कौन कौन से चैनल्स हैं, डिफरेंट चैनल्स जो कि इनको डिवाइड करते हैं. देर इज कोको चैनल, देर इज डंकन पैसेज, ठीक है, 10 डिग्री चैनल है, 6 डिग्री चैनल है. सो इन एरियाज का थोड़ा पता रहना चाहिए एंड देन साथ में लक्षद्वीप है. सो लेट अस सी दिस इन अ मैप. सो यू कैन सी हियर, अगर हम नॉर्थ से स्टार्ट करते हैं, सो देर इज कोको आइलैंड. इफ समबडी वुड आस्क यू दैट, जो नॉर्थ ऑफ अंडमान है,
वो क्लोजेस्ट है कोको आइलैंड. द कोको आइलैंड्स आर लाइक दे आर इन बांग्लादेश, दे आर पार्ट ऑफ इंडिया, दे आर इन म्यांमार. सो यू शुड नो दैट कोको आइलैंड्स आर पार्ट ऑफ म्यांमार. एंड उसको और नॉर्थ अंडमान को सेपरेट करती है एक सेपरेट करता है कोको चैनल. फाइन. देन यू हैव द नॉर्थ अंडमान, मिडल अंडमान एंड साउथ अंडमान. राइट. एंड आफ्टर साउथ अंडमान यू हैव द लिटिल अंडमान. लिटिल अंडमान सबसे लास्ट में है. सो एल फॉर लिटिल, एल फॉर लास्ट. बीच में है डंकन पैसेज. सो यू कैन सी इट सेपरेट्स द अदर हाफ ऑफ द अंडमान फ्रॉम द लिटिल अंडमान. ऑलराइट. देन यू हैव द निकोबार आइलैंड्स. अब जो निकोबार आइलैंड है उसमें जो नॉर्दर्न मोस्ट है दिस इज द कार निकोबार. एंड दिस अपर अंडमान एंड द लोअर निकोबार जो है इसको सेपरेट करता है 10 degree channel. Right. And after that, sabse last mein you have Great Nicobar. This is the southernmost territory of India. Fine. And us jo territory hai hamari, usko separate karta hai Indonesia se the 6 degree channel, jisko Great Channel bhi bolte hai. Right. All right. So, this is about Andaman and Nicobar Islands. Now about Lakshadweep Islands. Lakshadweep Islands mein you need to remember this is Kavaratti and this is the Minicoy Island. In ye jo group of islands hai ye sab Lakshadweep ki hi hai, right? The Minicoy Island as well, but this Minicoy Island is separated from these islands by a 9 degree channel. Fine. And after that agar aap Minicoy Island se और साउथवर्ड जाते हो यू विल फाइंड एन 8 degree channel विच सेपरेट्स दिस इंडियन टेरिटरी फ्रॉम मालदीव्स. अब इट्स 8 degree channel के बाद मालदीव्स है. राइट. सो इफ देयर इज अ क्वेश्चन आस्क्ड कि इफ यू आर मूविंग फ्रॉम नॉर्थ टुवर्ड्स साउथ एंड यू आर क्रॉसिंग मिनिको आइलैंड्स एंड देन यू आर मूविंग टुवर्ड्स मालदीव्स विच डिग्री चैनल विल यू क्रॉस. सो दिस इज द 8 degree channel दैट यू विल हैव टू क्रॉस. ओके. Now there are some of the locations in North Himalayas. Ab North Himalayas, it's always an important area jo ki hamesha hi every time whenever you go to the prelims you should read about it. ठीक है. इरिस्पेक्टिव ऑफ इट कुछ ना कुछ उसके आसपास से क्वेश्चंस आ जाते हैं. कोई ऐसी जगह होती है जो आपने सुना होता है पढ़ा होता है उसके रिगार्डिंग कुछ मैच द फॉलोइंग में वो आ सकता है. सो अभी the areas that we will discuss right now, these are the areas which were in news recently because of the dispute that is going on between India and China at the LAC. So inki jo location hai unko arrange kiya gaya hai north and south mein. So let us see. One is the Deepsang Plains, Galwan Valley, Shyok, Pangong Lake, Chushul Valley, Chushul Moldo border, Spangor So, Rezangla and Rachenla. Now the Deepsang Plains, अब इनको north to south हमने locate किया है. So let us see them on a map. See, this is that area. यहाँ से आपकी LAC है. Fine. So सबसे top पे you have the Dolat Beg Oldi. This is the Galwan. ठीक है. उसके बाद में आता है Deepsang Plains. This one. And उसके south में है Galwan Valley. ठीक है. सो दीज ऑल आर एरियाज वेयर डिस्प्यूट्स हैव हैपेंड. नाउ दौलत बेग ओल्डी की इफ यू गो टुवर्ड्स नॉर्थ यू हैव द काराकोरम पास. ठीक है. सो यहाँ पर है आपका एक काराकोरम पास एंड दिस इज हियर इज द सियाचिन ग्लेशियर. ओके. सो इसके यहाँ पे है सियाचिन ग्लेशियर. दिस इज द काराकोरम पास. यहाँ पर है आपका ये DBO. दिस इज द Deepsang Plains. दिस इज Galwan. अब उसके आप और साउथ में आते हो यू हैव द श्योक. ठीक है. श्योक रीजन एरिया है बिकॉज इट इज बेस्ड ये सिचुएटेड है ऑन द श्योक रिवर. देन डारबुक. दिस इज हेयर इज ली. सो आई होप इतना आपको नॉर्थ टू साउथ थोड़ा लोकेशंस का आइडिया हुआ होगा. सी वेन एवर यू आर रीडिंग मैप यू शुड रीड इट इन अ नॉर्थ टू साउथ और वेस्ट टू ईस्ट. ठीक है. इस डायरेक्शन में इफ यू रिमेंबर द प्लेसेस सो इसके साथ में यू विल नो द नेबरिंग प्लेसेस एंड एक ऑर्डर क्रिएट हो जाएगा सो दैट वेन एवर यू आर मैपिंग तो आप एक डिसऑरियंट वे में ना मैप करें. ऑलवेज गो फ्रॉम अगर आप ऊपर से नीचे कुछ देख रहे हैं सो नॉर्थ टू साउथ वेस्ट टू ईस्ट. फाइन. ऑलराइट. सो यू कैन सी दिस ऑन दिस मैप एज वेल. यही सेम एरिया इफ आई टॉक अबाउट. सी दिस इज द सियाचिन ग्लेशियर. दिस इज द DBO दौलत बेग ओल्डी एंड दिस इज द काराकोरम पास दैट वी वर टॉकिंग अबाउट. ये है काराकोरम रेंज. ठीक है. अब जो सियाचिन है इसके नीचे यू कैन सी दिस इज द नुब्रा रिवर. This is the Nubra River and this is the Nubra Valley. So Nubra Valley is situated south of the Siachen Glacier and south of this Nubra Valley is the Shyok River. So Shyok River ke yahan pe you can see Shyok is situated here.
एंड दिस इज द लद्दाख रेंज, दिस इज ले हियर, फाइन. एंड जो ये रिवर है, दिस इज द इंदस रिवर. सो यू हैव द नुब्रा रिवर, यू हैव द श्योक रिवर, एंड यू ऑल्सो हैव द इंदस रिवर. यहाँ पे करगिल है, यहाँ पे द्रास है, फाइन. एंड देन श्योक के साउथ में इफ यू गो, यू विल सी पैंगोंग त्सो. ठीक है, सो इफ यू सी हियर, वी हैव सीन दैट ये है, दिस इज दिप्सांग प्लेन्स, सबसे नॉर्थ में रहेगा दिप्सांग प्लेन्स हियर. देन साउथ ऑफ दैट इज गलवान वैली, साउथ ऑफ दैट इज श्योक एंड पैंगोंग, फाइन. अब पैंगोंग के बाद में होना चाहिए चुशुल वैली, सो लेट अस सी वेयर चुशुल वैली इज. सो दिस इज योर पैंगोंग त्सो, so this is your Chushul Valley. Now there could be a question that whether the Chushul Valley is situated on the southern bank of Pangong Tso or the northern bank. So it is here, south of Pangong Tso. Why this Chushul is important? Because it is the meeting point. ठीक है, यहाँ पर चुशुल है एंड एलएसी की दूसरी तरफ है मोल्डो. सो यू हैव अ चुशुल मोल्डो बॉर्डर हियर वेयर मीटिंग्स ऑफ इंडियन एंड चाइनीज मिलिट्री टेक्स प्लेस. सो दैट इज वाई इट इज इम्पॉर्टेंट. और यहाँ पर एक स्पंगुर गैप भी है एंड स्पंगुर लेक भी है, दिस सो दिस इज अ लेक, फाइन. दिस इज ऑल्सो डिस्प्यूटेड लेक, फाइन. दिस इज अ डिस्प्यूटेड लेक एंड ये जो गैप है इसके थ्रू से देर इज अ चांस दैट मिलिट्रीज फ्रॉम चाइना कुड अटैक दिस चुशुल एरिया एयरबेस, फाइन. देन देर इज रेजांगला एंड रचनला, दीज आर बोथ पासिस. So I hope these locations which were in news, Chushul was in news because of the meetings, military meetings. Depsan and Galvan Valley were in news. Shiok was in news. Pangong Lake news mein rehta hai. So all these areas are now in your mind. Aapko thoda location ka pata hai. Okay, so let us continue. Now there are some of the areas which UPSC can ask about is important roads or tunnels. Fine. So isme hai sabse important hai Zozila tunnel which will connect Srinagar to Leh. Fine. And then there is Atal tunnel which is connecting two districts of Himachal Pradesh. ठीक है, so you can see here ये कुल्लू है और ये लाहौल स्पीति है. From कुल्लू to लाहौल स्पीति you used to go through Manali and then Rohtang Pass, जो कि एक बहुत ही बेकार रोड था and used to have heavy traffic here. इसकी वजह से यहाँ पर प्रॉब्लम रहता था. So now you have an Atal tunnel, it has reduced the journey time by 4 hours. So it is now been built. Jozila जो है it is अभी construction में ही है वो, fine. But Atal tunnel is ready. You can visit it someday. All right. So important locations जो है northeast Himalayas में. So northeast में you have Bamla Pass. Why we are talking about this pass? Because ये बिल्कुल Twang जो है region है अरुणाचल प्रदेश का and then your Bhutan and China. So वो जो area है बिल्कुल वहां पर located है Bamla Pass. Bomdila Pass भी वही है थोड़ा दूरी पे and Pangso Pass and Sila Pass. So let us see. So this is Bhutan. ठीक है, दिस इज भूटान एंड दिस हियर इज अरुणाचल प्रदेश. सो ये है अरुणाचल प्रदेश, फाइन. सो भूटान के लेफ्ट साइड पे यू हैव नाथुला एंड जेलपला पास, फाइन. एंड उसके राइट साइड पे यू हैव बमला पास एंड बमडीला पास, फाइन. एंड देन यू हैव पैंगसो पास. पैंगसो पास इट वॉज इन न्यूज बिकॉज द चीफ मिनिस्टर ऑफ अरुणाचल प्रदेश ही सेड दैट वी शुड स्टार्ट मोर ट्रेड और कनेक्टिविटी विद म्यांमार थ्रू दिस पास. सो जो पैंगसो है वो कहाँ पर होगा? टूवर्ड्स म्यांमार. सो इस साइड म्यांमार है एंड दिस इज द एज ऑफ अरुणाचल प्रदेश. उसके बीच में है पैंगसो पास एंड देन इज सेला पास. नाउ द सेला पास इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज ऑफ सेला टनल. Now, what is the Sela tunnel? It is a tunnel in Arunachal Pradesh. Iski abhi construction mein hai ye, fine. So, this will connect Guwahati and Tawang. The Tawang region jo hai, fine. You can see this is Bhutan. Uske saath mein, this is Arunachal side and this is Tawang, fine. So, yahan par ye Sela pass tha and you can see this Bomdila pass. Now, yahan par ek tunnel built ho rahi hai so that you have all weather connectivity to this Tawang region which is strategically very important for India. Alright, so this tunnel will connect Guwahati to Tawang. Fine, क्योंकि ये बिल्कुल यहाँ पे बनने वाली है, so ये all weather connectivity इस जो route की है, all weather connectivity रखेगी till Tawang. All right. Next are the important rivers. अब rivers तो ये है आपको सभी पढ़ना है, आपने पढ़ भी लिया होगा, but there are 13 major rivers which has been included for rejuvenation. ठीक है, so rejuvenation के लिए जो Himalayan rivers हैं, they are Jhelum, Chenab, Ravi Vyas, Satluj, Yamuna, Brahmaputra.
Now I think you can notice here that Ganga is not here because Ganga ka ek alag hai system. All right, so uska separately hai. So यहाँ पर सिर्फ ये कुछ हिमालयन रिवर्स को इंक्लूड किया है, देन पेनिनसुलर रिवर्स को इंक्लूड किया है, नर्मदा, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, एंड देन यू हैव इनलैंड ड्रेन्ड रिवर दैट इज लूनी रिवर. फाइन, सो दीज आर द 13 मेजर रिवर्स व्हिच हैव बीन सेलेक्टेड फॉर रिजुविनेशन. सो यू कैन सी देम ऑन द मैप. सो दिस इज झेलम, दिस इज चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, दिस इज यमुना, इधर ब्रह्मपुत्र, दिस इज योर लूनी रिवर. Fine, Luni River and Narmada, Tapi, Godavari, Krishna, Mahanadi. Fine, so these are the important rivers. Then geotourism sites in Northeast. I hope कि आपने ये पढ़ा हो क्योंकि ये geography से related है और ये कुछ ऐसी sites हैं जो कि tourism based on geography basically select की गई हैं because of some landforms and the things that have been found that have some geographical or geological importance. So, सबसे पहले मेघालय है. मेघालय में है मौला केव्स. नाउ इन दीज केव्स दे हैव स्टेलगमाइट स्ट्रक्चर्स. ठीक है, सो ये उस तरीके की केव्स है. ये जो चीजें हैं ये सिर्फ आपने याद रखना है इन केस दे आस्क देम इन मैच द फॉलोइंग्स. फाइन, सो ये उसके लिए यू शुड रिमेम्बर. देन देर इज गॉड्स रॉक, थेरी घाट. देन असम में है आपके पास मजूली. मजूली इज द लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड एंड उमानंदा ये स्मॉलेस्ट आइलैंड है वहां पर. सो इसको भी इको टूरिज्म के लिए सेलेक्ट किया है. त्रिपुरा में चबीमुरा एंड उनाकोटी को सेलेक्ट किया है. दिस चबीमुरा इज बेसिकली क्या है, यहाँ पर एक स्टीप हिल है और उसको पूरा कार्व किया गया है. दैट रॉक कार्विंग्स आर डन हियर, सो दैट इज व्हाई इट इज अ साइट ऑफ इंटरेस्ट. देन अरुणाचल प्रदेश में है संगेतसर. सो इट्स को माधुरी लेक भी बोलते हैं. इट इज फेमस फॉर इट्स सीनिक ब्यूटी. फाइन, और ये त्वांग से, जो अभी त्वांग आपने पढ़ा पीछे, उससे कुछ ही दूरी पे है ये lake situated. Where it is present in Arunachal Pradesh, right? Then Manipur mein Loktak Lake. Mizoram mein hai Rake Peak. Now this peak is basically a landform, Cuesta. ठीक है, सो क्वेस्टा लैंडफॉर्म क्या होता है, जिसकी एक साइड स्टीप रहती है और एक साइड जेंटल रहती है. सो मिजोरम में इस तरीके की पीक प्रेजेंट है. सो उसके लिए इट इज इन द जियो टूरिज्म साइट. नागालैंड में यू हैव नागा हिल ओफियोलाइट. ओफियोलाइट क्या होता है, इट इज बेसिकली एन रॉक है ये, एंड इट इज मेफिक एंड अल्ट्रा मेफिक रहता है. सो इट इज ओशन क्रस्ट में रहता है ये. सो इट्स ऑफियोलाइट विच इज प्रेजेंट इन नागालैंड. इस तरीके का रॉक वहां पर प्रेजेंट है. सिक्किम में आपके पास है स्ट्रोमेटोलाइट. स्ट्रोमेटोलाइट्स आर बेसिकली द अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ लाइफ ऑन अर्थ. ठीक है, तो जो स्ट्रोमेटोलाइट पार्क है उसमें आपको फॉसिल्स मिलेंगे विच डिपिक्ट द अर्लीस्ट फॉर्म ऑफ लाइफ दैट हैव डेवलप्ड ऑन अर्थ. सो दीज वर सम ऑफ द जियो टूरिज्म साइट्स जिनको आप मैच द फॉलोइंग के लिए या फिर किसी भी चीज के लिए, जैसे उनाकोटी पूछ लिया वेयर दिस प्लेस इज लोकेटेड. फाइन, संगीतसर सो पूछ लिया आपसे. ठीक है, रेक पीक पूछ लिया. सो स्ट्रोमेटोलाइट पार्क पूछ लिया. तो दैट इज वाई आई हैव गिवन दिस इन दिस, सो दैट आपको थोड़ा आइडिया रहे कि इनकी लोकेशन कहाँ है. ऑल राइट, नेक्स्ट इज पोर्ट्स. अब पोर्ट्स में आपके पास एक ग्रीन फ्रेट कॉरिडोर है. दिस कॉरिडोर इज बेसिकली इनिशिएटेड बाय द मिनिस्ट्री टू कनेक्ट द मेजर पोर्ट्स विद द माइनर पोर्ट्स. और एक कनेक्शन हो भी चुका है. जो कोची पोर्ट है इट हैज बीन कनेक्टेड टू बेपोर एंड अजिकल पोर्ट्स. जो बेपोर एंड अजिकल है दे आर माइनर पोर्ट्स एंड कोची जो है एक मेजर पोर्ट है. यू कैन सी इट इन द डायग्राम, दिस इज कोची. फाइन, सो ये एक मेजर पोर्ट है. देन इट इज कनेक्टेड टू बेपोर एंड अजिकल. दे आर प्रेजेंट टू, कहाँ पे प्रेजेंट है इसकी लोकेशन थोड़ा याद रखना. एंटायर थिंग इज इन केरला, सब केरला में ही है. फाइन, बट दे आर इन टूवर्ड्स द नॉर्थ. राइट, देन हमारे पास एक और इंपॉर्टेंट चीज है बिकॉज ये पूछा गया है. जैसे हमने बोला, जैसे ट्रांसपोर्ट है, रोड्स हैं, पोर्ट्स हैं, दे ऑल्सो कम इन ज्योग्राफी ओनली. तो उस बेसिस पे कोई एक्सप्रेस वे है, कोई कॉरिडोर है, कोई इंपॉर्टेंट वाटर वे है जो कि अभी न्यूज में है. सो वो चीजें इट कुड आस्क. सो ऐसे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे है, इट इज इंपॉर्टेंट बिकॉज ये काफी बड़ा जो है एक्सप्रेस वे बनने वाला है. ठीक है, ऑफ दिस मच किलोमीटर एंड देन इट पासिस थ्रू दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश एंड गुजरात. सो दीज स्टेट्स बिकम इंपॉर्टेंट कि किस किस को ये दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे कनेक्ट करने वाला है. एंड सम ऑफ द इकोनॉमिक हब्स दैट इट विल कनेक्ट आर लाइक दिस जयपुर,
किशनगढ़, अजमेर, कोटा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भोपाल, उज्जैन, इंदौर, अहमदाबाद, ठीक है. सो दीज आर ऑल द इकोनॉमिक हब्स जिसको दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे कनेक्ट करेगा. यू कैन सी इट इन द डायग्राम. सो दिस इज दिल्ली एंड नाउ ये हरियाणा से, फाइन. सो इट गोज थ्रू हरियाणा, देन इट एंटर्स राजस्थान, देन मध्य प्रदेश, गुजरात टिल मुंबई. सो दिस इज दैट एक्सप्रेसवे दैट विल बी डेवलप्ड. सो यू शुड हैव एन आइडिया अबाउट दिस रूट एज वेल. नाउ वर्ल्ड मैपिंग में जो प्लेसेस रहती हैं, दीज प्लेसेस आर सम ऑफ द प्लेसेस दैट हैव बीन इन न्यूज. जैसे आपका सेंगे वोल्केनो है इक्वाडोर का. नाउ दिस वोल्केनो इज अ स्ट्रेटो वोल्केनो, एक कंपोजिट वोल्केनो है एंड इट इरप्टेड विद जो है काफी एक्सप्लोसिव इरप्शन रहा इसका, क्योंकि जो वोल्केनिक ऐश है इट वेंट अप टू 8 किलोमीटर्स, ठीक है. सो काफी इस तरीके का इरप्शन रहा ये लास्ट ईयर. सो इट कुड बी एन इम्पॉर्टेंट एरिया. ये कहाँ पे प्रेजेंट है? दिस इज प्रेजेंट इन इक्वाडोर. इक्वाडोर इज प्रेजेंट इन साउथ अमेरिका, ठीक है, जो वेस्टर्न साइड है. द इक्वेटर पासिस थ्रू दिस एंड यू कैन सी द एंडी माउंटेन्स, और यहाँ पे रहे सेंगे वोल्केनो, ठीक है. एंड व्हाई दिस इज सो इरप्टिव और यहाँ पर इतने वोल्केनोस क्यों है? दिस इज बिकॉज इट इज पार्ट ऑफ द पैसिफिक रिंग ऑफ फायर, ठीक है. सो इस वजह से दिस एरिया हैज दिस वोल्केनो. जैसे कोटोपेक्सी है, इट इज ऑल्सो वन ऑफ द वोल्केनोस प्रेजेंट इन इक्वाडोर. All right, the next one is pantanal wetlands. Pantanal wetlands jo hai, these are the largest wetlands. ठीक है. सो वर्ल्ड की लार्जेस्ट ट्रॉपिकल वेटलैंड्स हैं ये एंड दे आर प्रेजेंट इन साउथ अमेरिका. और साउथ अमेरिका क्यों लिखा? बिकॉज ये देखिए इनका एरिया कितना है. दिस इज एंटायर ब्राजील, सॉरी काफी जो पोर्शन है ब्राजील का. देन यू हैव बोलीविया एंड पैराग्वे. सो काफी एरिया जो है ये कवर करते हैं पेंटनल वेटलैंड्स. दे वर इन न्यूज बिकॉज ये भी जो है इनका भी जो साइज है वो छोटा हो रहा है. दे आर कलैप्सिंग. सो दैट इज वाई द न्यूज वॉज मेड आउट कि इनको सेव करना है, ठीक है. सो इन ऑर्डर टू कंजर्व दीज दे वर इन न्यूज. देन इज कुरिल आइलैंड. कुरिल आइलैंड्स अभी रिसेंटली यू नो दैट जो रशिया का है यूक्रेन के साथ तो प्रॉब्लम चल ही रहा है. सो दिस इज वन ऑफ द अदर प्रॉब्लम दैट रशिया हैज विद जापान एज वेल. तो ये डिस्प्यूटेड आइलैंड्स हैं. दीज आर अ ग्रुप ऑफ वोल्केनिक आर्किपेलागो, फाइन. सो ये प्रेजेंट कहाँ पे है? सो यू कैन सी दिस इज द कमचटका पेनिनसुला. ये पूरा आपका दिस इज दैट एरिया, दिस रीजन जो जापान है. सो जापान के ऊपर ये बिल्कुल क्यूरिल आइलैंड्स हैं. ये कमचटका पेनिनसुला, दिस ऑल इज पार्ट ऑफ रशिया एंड दिस इज जापान हियर, फाइन. सो दीज आर दीज क्यूरिल आइलैंड्स जिसके ऊपर डिस्प्यूट है. देन आपका ब्लैक सी. ब्लैक सी तो होगा ही बिकॉज अभी यूक्रेन एंड रशिया का इशू है. सो यू कैन सी हियर दीज आर सम ऑफ द इम्पॉर्टेंट एरियाज. फॉर एग्जाम्पल सी ऑफ अजोव है एंड देन दिस इज ब्लैक सी एंड इस्तानबुल एंड देन सी ऑफ मरमरा एंड उसको कनेक्ट करता है बॉस्फोरस स्ट्रेट. देन आफ्टर दैट डार्डनेल स्ट्रेट एंड उसके बाद एजियन सी एंड मेडिटेरेनियन सी. So you can see that this entire region is connected to the Mediterranean Sea. So इस वजह से ये बहुत ही एक important trade route है. तो Russia को काफी इसका area जो है strategically बहुत important है. So also you can see here Danube River and this is the mouth of Danube. And you can also see कि जो countries हैं which open up to Black Sea, you have Ukraine को access है, Russia को access है, Georgia को है, टर्की को है, बल्गेरिया, रोमानिया, मोल्डोवा को नहीं है. मोल्डोवा डस नॉट हैव एन ओपन एक्सेस टू द ब्लैक सी, ठीक है. दीज आर द कंट्रीज दैट ओपन अप टू द ब्लैक सी. ब्लैक सी के साथ में कैस्पियन सी भी है. सो यू कैन सी बोथ द सीज हियर. सो अगर हम दोबारा बात करें ब्लैक सी की ही, सो यू हैव यूक्रेन, रशिया, जॉर्जिया, टर्की, बल्गेरिया, रोमानिया एंड हियर कैस्पियन सी में. कैस्पियन सी में नॉर्थ में रहेगा कजाकिस्तान, रशिया, फाइन. सो कजाकिस्तान है, साउथ में है ईरान एंड ऑन द राइट साइड यू हैव तुर्कमेनिस्तान और इधर है अजरबैजान. एंड यू कैन सी दैट उज़्बेकिस्तान डू नॉट हैव एन ओपन पैसेज टू दिस कैस्पियन सी, ठीक है. सो इसके पास कोई कोस्ट नहीं है ऑन द कैस्पियन सी. सो दीज आर द कंट्रीज दैट यू शुड रिमेंबर इन दीज एरियाज. नेक्स्ट इज नोर्ड स्ट्रीम. अब नोर्ड स्ट्रीम जो है इट इज बेसिकली अ गैस पाइपलाइन विच कनेक्ट्स रशिया टू जर्मनी, ठीक है. सो यू कैन सी हियर
बिकॉज अभी ये भी न्यूज में था, बिकॉज यूक्रेन वॉन्ट्स की जो जर्मनी है वो उसका गैस पाइपलाइन से लेना बंद करे, थोड़ा कम करे. खैर दैट इज अ डिफरेंट थिंग. सो आप ये देखिए, जो रशिया है इट प्रोवाइड्स इस गैस टू जर्मनी थ्रू दिस नॉर्ड स्ट्रीम. ऑलराइट, सो एंड ऑल द अदर कंट्रीज दैट आर प्रेजेंट. सो ये रशिया है, हियर दिस इज फिनलैंड, दिस इज द बाल्टिक सी, स्वीडन, नॉर्वे, दिस इज डेनमार्क, दिस इज पोलैंड, ये है यूक्रेन, दिस इज बेलारूस, दिस इज लिथुएनिया, लैटविया, एस्टोनिया. सो यू कैन सी ऑल द अदर कंट्रीज एज वेल. नाउ साउथ चाइना सी, साउथ चाइना सी भी है बिकॉज बहुत सारी कंट्रीज हैं जो कि वहां पर जो आइलैंड्स है उसको क्लेम करते हैं. सो यू हैव चाइना, यू हैव वियतनाम, मलेशिया, ब्रुनेई, दिस इज ब्रुनेई द स्मॉल वन, दिस इज फिलीपींस एंड ताइवान. सो यू कैन सी द पैरासिल आइलैंड्स, स्कारब्रो शॉल एंड स्प्राटली आइलैंड्स. सो ऑल दीज आइलैंड्स दे हैव मल्टीपल क्लेम्स फ्रॉम मल्टीपल कंट्रीज. फॉर एग्जाम्पल इसको क्लेम करता है चाइना, ताइवान एंड वियतनाम, इसको क्लेम करते हैं फिलीपींस भी साथ में. सो दीज आर दोज एरियाज विच आर ऑलवेज इन न्यूज एंड समवट यू शुड नो देम कि हाँ कौन से कंट्रीज का डिस्प्यूट है, कौन से कंट्रीज का उसके साथ में. फॉर एग्जाम्पल ब्रुनेई है, सो ब्रुनेई यहाँ पर कहाँ पर प्रेजेंट है, मलेशिया का कौन सा एरिया है, सो दिस एंटायर इज मलेशिया, दिस ग्रीन पार्ट. फाइन, वियतनाम का क्या बाउंड्री का कोई इशू है इसके साथ में, ठीक है, एंड दिस इज हियर, दिस इज कंबोडिया, दिस इज लॉस. सो दीज आर सम ऑफ द एरियाज दैट वर समवट इन न्यूज, और किसी वजह से बिकॉज पहले भी इस तरीके कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं. सो ऑलवेज रिमेंबर वेन एवर यू आर रीडिंग एनी थिंग, डू चेक देम ऑन मैप, उसकी लोकेशन चेक करें एंड ऑल्सो कनेक्ट ऑल दी अदर एरियाज, जिसको नॉर्थ साउथ या फिर वेस्ट टू ईस्ट आप याद कर सकते हैं, दैट वुड बी हेल्पफुल. सो ऑल द बेस्ट फॉर एग्जाम एंड आई होप दिस वीडियो हेल्प्ड इन सम वे. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग.